बाज लोग रात को सोते वक्त बहुत ज्यादा खराटे लेते हैं। अपने ही खराटों की वजह से उनकी अपनी ही आंख खुल जाती है। उनसे लोग बहुत परेशान रहते हैं, उनके साथ बैठना पसंद नहीं करते, उनके साथ सोना पसंद नहीं करते। ऐसे लोगों का जिस्म जो है वो दुखा दुखा रहता है, दर्द करता रहता है। तो इस तरह के जो अफराद है उनको चाहिए कि सबसे पहले अपने गले, अपने टॉन्सिल्स का जो है वो इलाज करें, और साथ साथ उन्होंने अपने नाक के अंदर 2-2 कतरे जो है देसी घी या सरसों के तेल के ड्रॉपर के जरिए डालने हैं। दोनों नोज स्ट्रिल में डालकर सांस को सक कर लेना है, या सर को थोड़ी देर के लिए पीछे की तरफ टेक लगा के रखना है, ताकि तेल जो है उनके सर की तरफ चला जाए। इससे उनके ये खराटों की जो बीमारी है हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी।